डस्ट एक्सपोजर होने पे रेस्पिरेटरी कंप्लेंट्स के लिए नंबर 1 होम्योपैथिक मेडिसिन है सैबडेला। सैबडेला एक बहुत ही अच्छी होम्योपैथिक मेडिसिन है जो कि एलर्जिक राइनाइटिस के लिए दी जाती है। इसके सिम्टम्स हैं फ्रीक्वेंट एंड वॉयलेंट स्नीजिंग एंड लैक्राइमेशन ऑन गोइंग इन द ओपन एयर। खुली हवा में जाने पे या डस्ट एक्सपोजर होने पे पेशेंट को बहुत ज़्यादा छींकें आती हैं, आँख से पानी आता है और गले में खुजली के साथ उसको कफ होना शुरू हो जाता है।